हेलो एवरीवन, वेलकम टू कार डेंटर ब्रदर्स। और आज के वीडियो में हम ब्रिटिश कार के फ्लोर के रस्ट को करेंगे रिपेयर। प्रॉपर कंपनी प्रोसेस के हिसाब से हम इस काम को करेंगे ताकि गाड़ी की ओरिजिनलिटी को भी खराब ना हो और प्रॉपर लाइफ पहले जैसी ही गाड़ी की बनी रहे। पूरे काम के अंदर हमने गैस वेल्डिंग का बिल्कुल भी यूज नहीं किया और ऐसी ही प्रीमियम सर्विस के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हिसार में ये सर्विस सिर्फ हम ही प्रोवाइड करते हैं और प्लीज़ आपका सपोर्ट और आपका साथ जरूर दे ताकि ऐसी ही प्रीमियम सर्विसेज हम अफोर्डेबल प्राइस में आपको प्रोवाइड कर सके। थैंक यू।